Hello everybody, welcome to Learning Wise and I am your host Kamlesh Sharma. This video is dedicated to IT Planet Codebot series class 7th, and here we are going to revise chapter number 7, which is HTML 5.0 creating web pages, right? So ye ek revision video hai, kindly take it as a revision only, right? So sabse pehle hum log baat karte hain कि वेब पेजेस एंड वेबसाइट्स क्या होते हैं. ठीक है, तो जो भी आप इंटरनेट पे कंटेंट देखते हैं, दे बेसिकली आर द वेबसाइट्स, राइट? एंड एवरी वेबसाइट इज अ कलेक्शन ऑफ मेनी वेब पेजेस. जैसे मैं एक सिंपल एग्जांपल अगर आपको बताऊं, जैसे एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में प्रेजेंटेशन जो है वो किससे मिलकर बनी होती है? बहुत सारी स्लाइड्स से. सेम वे एक वेबसाइट किससे मिलके बनी होती है? बहुत सारी सेपरेट सेपरेट वेब पेजेस से. ओके, सो यू कैन कंपेयर द वेब पेजेस विद द पावर पॉइंट स्लाइड्स एंड वेबसाइट विद अ कंप्लीट प्रेजेंटेशन, राइट? द ओनली डिफरेंस इज प्रेजेंटेशन जो है वो एक सॉफ्टवेयर पे बेस्ड है, बट जो आपका वेबसाइट एंड वेब पेज है वो इंटरनेट पर होस्टेड होते हैं, राइट? नाउ I hope I have made this point clear. Now let us come to the next definition here, which is the web browser. Web browser kya hota hai? It is the software which allow a computer to connect to internet, right? So ek aisa software jiski help se aapka computer internet se connect ho pata hai, that is a web browser. All right? And there are many examples of web browsers. Like the one of the most popular is Google Chrome. Then we have Internet Explorer. We have Mozilla Firefox, Opera Mini. So there are many. All right. So next let us come to what is HTML and why are we covering this particular thing here? To begin with, HTML is a language, a markup language which is meant for creating the websites and web pages, right? That is why मैंने आपको सबसे पहले concept ही website का बताया, because website को बनाने के लिए ही HTML की ज़रूरत है. ऐसा नहीं है कि सिर्फ HTML में ही website बन पाएगी, no. Website हम बहुत सारे और चीज़ों में भी बना सकते हैं, we can use other you know languages, but as a beginner we always you know recommend to teach HTML so that a child can learn the basics of web page creations, right? So HTML ka full form kya hai? Hypertext markup language. And this is a markup language. Please make this clear in your mind. Ye ek markup language hai, ye koi programming language nahi hai. Okay, so this is a markup language which is meant to create the web pages that you can display over internet. Okay, and when you create a lot of web pages over a specific topic, then you can connect them together and you can make a complete website. Okay, well, uske bare mein hum baad mein baat karenge, abhi to hum sirf HTML ko hi discuss kar rahe hain. So I hope it is clear to you कि HTML क्या होता है एंड हाउ इज इट रिलेटेड टू वेब पेजेस एंड वेबसाइट. ओके, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज HTML में लिखते कैसे हैं. ओके, तो HTML में हम लोग टैग्स लिखते हैं. कुछ स्पेशल कोड्स होते हैं विच आर नोन एज टैग्स, TAGS टैग्स. ओके, विच टेल्स द ब्राउजर हाउ टू डिस्प्ले द कॉन्टेंट. ओके, सो यहाँ पे ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि HTML में हम कैसे काम करते हैं और वेब ब्राउजर उसको कैसे इंटरप्रेट करता है, राइट? सो HTML में हम टैग लिखते हैं और वेब ब्राउजर इन टैग्स को देखकर ये आइडेंटिफाई कर पाता है कि कंटेंट को डिस्प्ले कैसे करना है. ओके, नाउ लेट अस कम टू द हिस्ट्री ऑफ HTML. HTML was developed by Tim Berners-Lee in early 1900s. Okay, so Tim Berners-Lee ne develop kiya tha HTML ko, and ever since it was developed, slowly iske bahut sare versions aaye.
ओके सो हियर यू कैन सी HTML 2.0, 3.2, 4.01 एंड नाउ द लेटेस्ट इज 5.0. ओके सो विद टाइम HTML की वर्जन्स में इम्प्रूवमेंट होती गई एंड अभी जो हम प्रेजेंट वर्जन पढ़ रहे हैं दैट इज 5.0 और यू कैन कॉल इट HTML 5.0 और यू कैन इवन कॉल इट HTML 5. ओके नाउ HTML 5 में मोर देन 100 HTML टैग्स हैं, राइट? सो बहुत सारे टैग्स हैं. मोर ओवर द क्वेश्चन अराइजेज व्हाई आर वी स्टडिंग HTML 5.0 एंड नॉट द प्रीवियस वर्जन्स. द रीजन इज HTML 5.0 सबसे ज़्यादा एडवांस्ड है, पिछले सारे वर्जन्स के मुकाबले ज़्यादा इम्प्रूव्ड है, बेटर है. HTML 5.0 क्रॉस प्लेटफॉर्म भी है, दैट मीन्स चाहे लैपटॉप हो, टैबलेट हो, स्मार्टफोन हो, नोटबुक्स हो, ये सभी पर अच्छे से काम करती है. अपार्ट फ्रॉम दिस जितने भी मेजर ब्राउजर्स हैं, चाहे वो क्रोम है, सफारी है, ओपेरा है, एज है, ऑल ऑफ देम सपोर्ट्स HTML 5.0 फीचर्स. ओके नाउ दिस ब्रिंग्स अस टू द फीचर्स ऑफ HTML 5.0. सो एज पर योर बुक हमारे पास चार फीचर्स हैं. पहला फीचर है HTML नॉन केस सेंसिटिव लैंग्वेज है. इट मीन्स नॉन केस सेंसिटिव का मतलब है कि आप कैपिटल लेटर्स में टैग लिखें या स्मॉल लेटर्स में टैग लिखें, उसका सेम ही मतलब है. सेकेंड फीचर जो है HTML का वो है स्पेसेस एंड टैब्स कैन बी यूज्ड एनीवेयर इन द डॉक्यूमेंट बिकॉज इट डज नॉट अफेक्ट द अपीयरेंस ऑफ द डॉक्यूमेंट. तो हम डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी स्पेसेस और टैब्स यूज कर सकते हैं, उससे कोई असर नहीं पड़ता वेब पेज पर. या दैट इज ट्रू बिकॉज अगर हमें स्पेसेस इंक्लूड भी करनी है तो हमें उसके लिए एम्परसेंड NBSP लगाना पड़ता है. नॉर्मल स्पेस बार प्रेस करके अगर हमें लगे कि आउटपुट पर भी इफेक्ट आ जाएगा तो ऐसा नहीं होता. ओके नंबर थ्री इज HTML डॉक्यूमेंट इज ऑलवेज सेव विद .htm और .html फाइल एक्सटेंशन. सो HTML 5 के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो .htm या .html फाइल एक्सटेंशन से ही सेव्ड होते हैं. नेक्स्ट एट्रीब्यूट इज कि हमें HTML डॉक्यूमेंट हमेशा टेक्स्ट एडिटर में लिखनी होती है एंड इट कैन बी अ नोटपैड और gedit या फिर वर्ड प्रोसेसर हो सकते हैं जैसे वर्डपैड, MS Word या राइटर. ओके सो दीज आर द फोर फीचर्स ऑफ HTML 5.0. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज अंडरस्टैंडिंग HTML 5.0 एलिमेंट्स. एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस कि हम HTML में जब भी कुछ लिखते हैं तो वो टैग की फॉर्म में हमें लिखना होता है, राइट? सो HTML के अंदर हम टैग्स लिखते हैं एंड दीज टैग्स आर रिटन विद द हेल्प ऑफ एंगुलर ब्रैकेट्स. ओके एंड देर आर टू टाइप्स ऑफ टैग्स इन HTML. HTML में दो तरीके के टैग्स होते हैं, पहला है कंटेनर टैग, दूसरा है एम्प्टी टैग. ओके सो कंटेनर टैग्स क्या होते हैं? कंटेनर टैग्स आर दोज टैग्स व्हिच आर स्टार्टेड एज वेल एज क्लोज्ड. दैट मीन्स इनको बिगिन किया जाता है और इनको एंड भी किया जाता है, क्लोज भी किया जाता है. नाउ व्हाट डज दिस क्लोज मीन्स? सी इफ यू लुक हियर, ओपनिंग ब्रैकेट यहाँ पे है, दिस इज द ओपनिंग ब्रैकेट. ओके एंड व्हेन वी पुट द फॉरवर्ड स्लैश दैट इज द क्लोजिंग ब्रैकेट. ओके नाउ एम्प्टी टैग्स क्या होते हैं? एम्प्टी टैग्स वो होते हैं जो सिर्फ बिगिन होते हैं और क्लोज नहीं होते, राइट? लाइक इसका एग्जांपल है BR टैग एंड HR टैग. कंटेनर टैग के एग्जांपल में HTML टैग है, बॉडी टैग है, टाइटल टैग है एंड फॉन्ट टैग है, आई टैग, यू टैग, बी टैग. सो देर आर मेनी टैग्स विच आर द कंटेनर टैग. ओके आई होप दिस इज क्लियर. ठीक है सो मैं एक वीडियो आपको, मेरा एक पुराना वीडियो है HTML के बारे में जो कि HTML का स्ट्रक्चर डिस्क्राइब करता है और HTML की बेसिक्स को डिस्क्राइब करता है. आई विल पुट द लिंक ऑफ दैट पर्टिकुलर वीडियो एज वेल. ओके एंड आई एम श्योर दैट विल बी वेरी वेरी हेल्पफुल फॉर यू. नाउ नेक्स्ट इज सिमेंटिक टैग्स में हम सिर्फ डॉक टाइप को जो है डिस्कस करेंगे. डॉक टाइप डिक्लेरेशन जो है पेज के टॉप पर यानी कि बिगनिंग में लिखी जाती है
और इससे ये पता चल जाता है कि डॉक्यूमेंट जो है HTML5 को बिलोंग करती है. दैट मीन्स वी आर राइटिंग HTML5 डॉक्यूमेंट हियर. ओके, दैट इज वाई ये HTML 5.0 में काफी ज्यादा रिक्वायर्ड है, दिस पर्टिकुलर डॉक टाइप डेक्लरेशन. ओके, नेक्स्ट इज HTML एट्रीब्यूट्स. HTML एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं? HTML के अंदर कुछ ऐसे टैग्स हैं जिसके अंदर एट्रीब्यूट्स यानी कि एडिशनल ऑप्शंस होते हैं या एडिशनल फीचर्स होते हैं, राइट? जैसे फॉन्ट के अंदर फेस एट्रीब्यूट, कलर एट्रीब्यूट, देन साइज एट्रीब्यूट है, एंड सिमिलरली बॉडी के अंदर BG कलर है, बैकग्राउंड है और टेक्स्ट है. ओके, सो इनको कहते हैं हम लोग एट्रीब्यूट. एट्रीब्यूट माने एडिशनल फीचर. नाउ व्हाट इज सो स्पेशल अबाउट एट्रीब्यूट? एट्रीब्यूट की वैल्यू अगर टेक्स्ट है, ओके, तो हम उसको डबल कोट्स में एनक्लोज करते हैं, और अगर न्यूमेरिक है तब हम उसको बिना कोटेशन मार्क के भी जो है यूज कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कलर मेंशन करना है फॉन्ट का, तो आई कैन मेंशन इट एज फॉन्ट कलर इक्वल्स टू रेड, और ये जो वर्ड है रेड, RED रेड, मुझे डबल कोटेशन मार्क्स में डालना पड़ेगा. बट अगर मैं साइज बोल रही हूँ, तो मुझे पता है साइज न्यूमेरिक वैल्यू में आता है, 1 to 7 के बीच में. आई कैन मेंशन फॉन्ट साइज इक्वल्स टू 5 or 6 or 7 जो भी है विदाउट द डबल कोट्स. ओके, सो आई होप आई हैव मेड दिस पॉइंट क्लियर. ओके, नेक्स्ट इज एंटिटीज. एंटिटीज आर द स्पेशल कैरेक्टर्स लाइक द कॉपीराइट सिंबल और द फ्रैक्शन सिंबल दैट वी कैन पुट ऑन द वेब पेज. ओके, और इनको यूज करने के लिए हमें स्पेशल कोड यूज करना पड़ता है, राइट? सो दीज एंटिटीज रिप्रेजेंट कैरेक्टर्स नॉट रेडिली अवेलेबल ऑन द कीबोर्ड. इंपॉर्टेंट चीज ये है, ये वो सिंबल्स हैं जो हमें कीबोर्ड पर इजिली दिखते नहीं हैं, तो ऐसे सिंबल्स को हम लोग यूज करने के लिए कोड यूज कर सकते हैं, और उस कोड के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी एंटिटी होगी वो हमें डिस्प्ले हो जाएगी, राइट? एंड ऑल दी एंटिटीज आर प्रिसीडेड बाय एम्परसेंड. एंटिटी एम्परसेंड सिंबल से स्टार्ट होती है और एंड में लगता है उसके सेमी कोलन. लाइक अगर मैंने एम्परसेंड कॉपी सेमी कोलन लगाया तो मुझे कॉपीराइट सिंबल मिलेगा, और अगर मैंने एम्परसेंड NBSP सेमी कोलन लगाया तो एक स्पेस बार प्रेस हो जाएगी. ओके, सो दिस इज दी मीनिंग ऑफ HTML एंटिटीज. नाउ अवॉइडिंग सिंटेक्स एरर्स. सिंटेक्स एरर हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं? बहुत सिंपल है, हमें टैग करेक्ट लिखना है. टैग के अंदर अगर कोई एट्रीब्यूट आता है तो टैग के बाद एक स्पेस आएगा, ये ध्यान रखें. अगर एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट है तो एट्रीब्यूट के बाद, एक एट्रीब्यूट के बाद दूसरे की वैल्यू लिखने से पहले एक स्पेस आएगा. अनदर थिंग, एट्रीब्यूट की वैल्यू अगर अल्फाबेट है यानी टेक्स्ट है तो डबल कोट्स आएंगे, और अगर न्यूमेरिक है तो डबल कोट्स लगाना इम्पोर्टेंट नहीं है. नाउ द नेक्स्ट इज हाउ टू रेंडर HTML पेज. वेब पेज को रेंडर करने का मतलब है वेब पेज जो आप नोटपैड फाइल में जिसकी कोडिंग लिख रहे हैं उसका आउटपुट देखना, राइट? जब वेब पेज बना रहे हैं तो यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं. हम टेक्स्ट एडिटर के अंदर कोडिंग लिखते हैं, उसको सेव करते हैं फाइल नेम डॉट HTML से, और उसका आउटपुट हम लोग देखते हैं वेब ब्राउजर पे. आर यू गेटिंग दैट? सो यहाँ पे ये प्रोसेस 2 स्टेप हो गई कि आपने एक टेक्स्ट एडिटर यानी कि नोटपैड यूज किया, वहां पर पूरा का पूरा टैग लिखा, पूरा HTML का वेब पेज लिखा यूजिंग टैग्स, और उसके बाद उसको सेव किया डॉट HTML से. फिर आपके कंप्यूटर में जो भी ब्राउजर है उस ब्राउजर पे आपने उस फाइल को ओपन किया. जब आप उस फाइल को ब्राउजर पे ओपन करेंगे तो वहां आपको आउटपुट दिखेगा. ओके, अनदर थिंग इज, जब आप नोटपैड पे फाइल को क्रिएट कर रहे हैं तो आपको एवरी टाइम यू हैव टू सेव द फाइल. यू कैन यूज कंट्रोल एस टू सेव द फाइल, एंड वेन एवर यू आर व्यूइंग द आउटपुट तो आपको हमेशा रिफ्रेश करना पड़ता है अपना वेब पेज ब्राउजर के ऊपर. एंड रिफ्रेश करने के लिए यू कैन यूज द शॉर्टकट की F5. ओके,
आई होप टिल नाउ थिंग्स आर क्लियर. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड यू, दीज आर दोज स्मॉल सॉफ्टवेयर वेयर यू कैन डू द सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग वर्क. ये बहुत एक्सटेंसिव टेक्स्ट आई मीन प्रोसेसिंग नहीं कर सकते जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड कर सकता है, बट या इट इज गुड इनफ टू राइट द टेक्स्ट. ओके एंड डू द सिंपल एडिटिंग लाइक चेंजिंग द फॉन्ट और कंट्रोल आई मीन कॉपी कट पेस्ट कॉपी, ये सब कर सकते हैं आप. सो नोटपैड जो है एक बहुत पॉपुलर टेक्स्ट एडिटर है. सो हम लोग HTML कोड के लिए नोटपैड को यूज कर रहे हैं. वी कैन यूज टेक्स्ट एडिट, वी कैन यूज जी एडिट ऑल्सो. ओके सो बहुत सारे और एडिटर्स हैं जिनको यूज किया जा सकता है. नाउ वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर एज आई टोल्ड यू इट इज अ सॉफ्टवेयर विच इज गोइंग टू शो यू द वेब पेजेस. ओके तो वेब ब्राउजर की हमने एग्जाम्पल्स ऑलरेडी देख ली हैं, क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर, ओपेरा मिनी, राइट, एंड एप्पल सफारी इज ऑल्सो देयर, राइट. सो द नेक्स्ट इज व्यूइंग HTML5 कोड इन अ ब्राउजर. अगर आपको ब्राउजर में अपनी फाइल का कोड देखना है तो क्या कर सकते हैं, अपने वेब पेज को राइट क्लिक करिए, राइट क्लिक करके आपको मेन्यू दिखेगा, उसमें व्यू पे क्लिक करिए, या फिर वहाँ पे व्यू सोर्स का एक ऑप्शन होगा, आप व्यू सोर्स पे क्लिक करें. एंड व्यू सोर्स पे क्लिक करते ही आपको उसका पूरा का पूरा नोटपैड फाइल विजिबल हो जाएगा. ओके नेक्स्ट इज क्रिएटिंग एंड सेविंग अ वेब पेज. आप कैसे वेब पेज क्रिएट करेंगे, यू विल क्लिक ऑन नोटपैड, नोटपैड पे जाके आप पूरा का पूरा HTML फाइल को लिखेंगे. ठीक है कैसे लिखेंगे उसके लिए मेरा एक वीडियो है, आप वो देख सकते हैं. ठीक है आई विल पुट इट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉर योर रेफरेंस. नाउ द नेक्स्ट इज हाउ डू यू आई मीन व्हाट आर द बेसिक टैग्स इन HTML. सो सबसे पहले तो हम बात करें कि HTML फाइल का बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है. सो गिव मी अ मिनट, आई शो यू व्हाट इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ HTML फाइल. या हैव अ लुक, दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एन HTML फाइल. ठीक है डॉक टाइप HTML, देन नेक्स्ट लाइन में HTML, देन हेड टाइटल एंड टाइटल एंड हेड बॉडी, वी राइट द कंटेंट इन हियर, देन वी क्लोज द बॉडी एंड देन वी क्लोज द HTML. सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एन HTML फाइल. नाउ लेट अस कम टू HTML टैग्स. ठीक है सो HTML टैग्स में बेसिक टैग जो है सबसे पहला टैग जो है वो है HTML टैग. ठीक है इसी के अंदर बाकी सारे टैग्स होते हैं. देन हमारे पास हेड टैग है, हेड के अंदर जो है हम लोग टाइटल रखते हैं. ठीक है देन नेक्स्ट है आपका टाइटल टैग. टाइटल टैग के अंदर हम लोग वेब पेज का टाइटल डिसाइड करके रखते हैं और जो भी कंटेंट आप टाइटल और एंड टाइटल के बीच में लिखेंगे वो आपको आपके वेब पेज के टाइटल बार में नजर आएगा. ओके नाउ नेक्स्ट इज मेटा टैग. मेटा टैग के अंदर हम लोग जो है एक्स्ट्रा डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं. ठीक है पेज के डिस्क्रिप्शन, ऑथर का नाम, कॉपीराइट की इंफॉर्मेशन, ये सब हम लोग डाल सकते हैं मेटा टैग के अंदर, राइट. नेक्स्ट इज बॉडी टैग. बॉडी टैग एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू मेजर कंटेंट हम लोग बॉडी टैग में ही लिखते हैं. जो भी वेब पेज का जो कंटेंट जो आपको मेजर एरिया दिख रहा है दैट इज बेसिकली बॉडी बॉडी ऑफ दैट वेब पेज. ओके सो अभी तक जो ये टैग्स आपको पढ़ाए ये सारे कंटेनर टैग्स हैं. ये बिगिन होते हैं और ये क्लोज भी होते हैं, राइट. नाउ हाउ डू यू डिस्प्ले द वेब पेज इन ब्राउजर. आप अपने नोटपैड फाइल को सेव करेंगे .html से एंड उसके बाद अपनी जो भी जहाँ पे भी वो फाइल आपने सेव की है जब आप उसको देखेंगे तो उसका आइकन आपको आपके ब्राउजर के आइकन जैसा दिखेगा. सो वेन यू विल डबल क्लिक दैट इट विल बी डिस्प्लेड एज अ वेब पेज. ओके नेक्स्ट इज हाउ डू वी राइट द पैराग्राफ. अगर आपको आपके वेब पेज में एक पैराग्राफ देखना है बनाना है तो आप उसके लिए पी टैग यूज कर सकते हैं. पी कैपिटल भी लिख सकते हैं और स्मॉल भी लिख सकते हैं, दैट इज नॉट अ डॉट एन इशू हियर. नेक्स्ट हाउ डू यू स्टार्ट अ न्यू लाइन. तो न्यू लाइन स्टार्ट करने के लिए बी आर टैग है. ये एक एम्प्टी टैग है, इसको क्लोज करने की कोई जरूरत नहीं होती है.
इंसर्टिंग द ब्लैंक स्पेस, ब्लैंक स्पेस इंसर्ट करने के लिए हमारे पास ये एक यू नो वी हैव दिस, दिस इज एम्परसेंड एनबीएसपी सेमी कोलन। अगर हम ये एक बार टाइप करेंगे तो वेब पेज पे एक स्पेस आ जाएगी। ओके, नेक्स्ट इज एडिंग अ कमेंट। कमेंट कैन बी एडेड टू राइट अ नोट मेंट फॉर यू। ओके, बेसिकली कमेंट में वो चीज़ आप लिखते हैं जो आप ब्राउजर पे डिस्प्ले नहीं कराना चाहते, सिर्फ और सिर्फ अपनी रेफरेंस के लिए लिखना चाहते हैं, दैट इज नोन एज अ कमेंट। एंड कमेंट इज नेवर डिस्प्लेड ऑन द वेब ब्राउजर, ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट इज इंसर्टिंग अ हॉरिजॉन्टल रूलर। अगर आपको एक रूलर की जैसे एक लाइन ड्रॉ करवानी है वेब पेज पे, तो उसके लिए टैग होता है HR। अगेन ये एक एम्प्टी टैग है, स्टार्ट ही होगा, क्लोज करने की कोई जरूरत नहीं है। नाउ हाउ डू यू चेंज द थिकनेस एंड विड्थ ऑफ द हॉरिजॉन्टल रूलर। रूलर की हाइट और विड्थ और साइज भी आप चेंज कर सकते हैं। HR स्पेस साइज इक्वल्स टू 10 स्पेस विड्थ इक्वल्स टू 50%। ओके, सो इस तरीके से आप HR का हाइट और साइज बदल सकते हैं। When we write 50%, तो जो 100% width है, उसका 50% हो जाएगा HR, और ये by default center में align रहता है, तो ये center में चला जाएगा। Okay? Next is heading tag. Heading tag जो है, HTML आपको 6 टाइप के heading tags देती है, H1, H2, H3, H4, H5 and H6. और इन 6 की 6 headings में सबसे बड़ी heading होती है H1, उससे थोड़ी छोटी H2 एंड सबसे छोटी H6 होती है। ओके, सो आई होप ये हेडिंग टैग क्लियर है। नाउ अगर आपको ये टैग हेडिंग टैग सेंटर में लाना है, तो हमारे पास टैग है सेंटर। जैसे ही हम सेंटर टैग लिखकर कुछ भी कंटेंट उसके आगे लिखेंगे और फिर एंड में जाके एंड सेंटर कर लेंगे, तो जो भी कंटेंट इन दोनों टैग्स के बीच में लिखा है वो वेब पेज के सेंटर में आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट इज फॉर्मेटिंग टेक्स्ट। तो हम कैसे अपने टेक्स्ट को या कंटेंट को फॉर्मेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें, बोल्ड, अंडरलाइन और इटैलिक्स 3 टैग्स लिखे हैं। अगर आपको अपना कंटेंट बोल्ड देखना है, तो आपको बी टैग यूज करना पड़ेगा। कैन यू सी दिस बी एंड एंड बी, क्लोज बी, राइट। तो ये बी और एंड बी में जो भी हम लिखेंगे वो बोल्ड हो जाएगा। आई और एंड आई में जो भी हम लिखेंगे वो इटैलिक्स हो जाएगा। और यू और एंड यू के बीच में जो भी लिखेंगे वो अंडरलाइन हो जाएगा। ओके, सो बी फॉर बोल्ड, आई फॉर इटैलिक्स, यू फॉर अंडरलाइन। दिस वे यू कैन लर्न देम एंड यू कैन ऑलवेज रिमेंबर देम। या नाउ हाउ डू वी चेंज द अलाइनमेंट ऑफ हेडिंग। अगर आपको हेडिंग की अलाइनमेंट चेंज करनी है, तो आप लिख सकते हैं H1 स्पेस अलाइन इक्वल्स टू लेफ्ट, और यू कैन मेंशन अलाइन इक्वल्स टू सेंटर, अलाइन इक्वल्स टू राइट। ओके, सो एट्रीब्यूट है अलाइन, और उसकी वैल्यू लेफ्ट, राइट और सेंटर में से कोई भी एक हो सकती है। यहाँ पे आप ध्यान रखिए, सेंटर की स्पेलिंग CENTER है। नेक्स्ट इज पैराग्राफ अलाइनमेंट। सेम वे हम पैराग्राफ को भी अलाइन कर सकते हैं, पी अलाइन इक्वल्स टू लेफ्ट, राइट और सेंटर। बाय डिफॉल्ट पैराग्राफ लेफ्ट में अलाइन है। ओके, चेंजिंग द फॉन्ट ऑफ द टेक्स्ट। फॉन्ट को कैसे चेंज करेंगे, फॉन्ट स्पेस फेस इक्वल्स टू फॉन्ट का नाम डबल कोट्स में, देन साइज मेंशन कर सकते हैं, देन कलर मेंशन कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट इज हाउ टू चेंज द फॉन्ट साइज। सो फॉन्ट का साइज 1 से लेके 7 तक होता है, ठीक है। अकॉर्डिंगली वी कैन चेंज द फॉन्ट ऑफ द फॉन्ट साइज ऑफ द टेक्स्ट। चेंजिंग द कलर ऑफ द टेक्स्ट, फॉर दैट वी हैव बॉडी स्पेस टेक्स्ट इक्वल्स टू रेड, राइट। सो हम लोग बॉडी स्पेस टेक्स्ट इक्वल टू कलर का नाम लिख सकते हैं, तो जो भी कंटेंट है उसका पूरे का पूरा बॉडी के अंदर लिखा हुआ सारा कंटेंट का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। चेंजिंग द कलर ऑफ अ पार्ट ऑफ अ टेक्स्ट।
अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर वर्ड का या सेंटेंस का या पैराग्राफ का टेक्स्ट कलर चेंज करना है, उसके लिए आप फॉन्ट टैग में कलर नाम के एट्रीब्यूट को यूज करेंगे। या वन मोर थिंग इज देयर, HTML में हमारे पास कलर्स हैं और इन कलर्स के हमारे पास हेक्साडेसिमल कोड हैं विच आर हियर। सो अगर आपको एग्जैक्ट कलर चाहिए तो आप इनका हेक्साडेसिमल कोड भी यूज कर सकते हैं। ओके, नाउ हाउ डू यू चेंज द बैकग्राउंड कलर ऑफ द पेज? बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए bg स्पेस b सॉरी बॉडी स्पेस bg इक्वल्स टू कलर का नाम, राइट? दिस रिमेन्स द टैग फॉर इट। सो विद दिस योर चैप्टर एंड्स। ऑल राइट, सो नाउ लेट अस टॉक अबाउट द एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस ऑफ चैप्टर नंबर 7 व्हिच इज HTML 5.0। सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज, स्टीव इज ईगर टू लर्न HTML एंड वेब पेज डिजाइनिंग, वेब पेज क्रिएशन। एज अ गुड फ्रेंड टेल हिम विच सॉफ्टवेयर टू राइट HTML कोडिंग। ऑल्सो टेल हिम द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एन HTML फाइल ऑन द बेसिस ऑफ द चैप्टर विच यू हैव स्टडीड। ओके, सो दैट मीन्स दिस क्वेश्चन इज आस्किंग यू टू थिंग्स। फर्स्ट द सॉफ्टवेयर ऑन विच यू आर गोइंग टू राइट डाउन द HTML कोडिंग एंड सेकेंड इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ HTML फाइल। ओके, सो द फर्स्ट पार्ट कैन बी आंसर्ड लाइक स्टीव कैन यूज नोट पैड टू राइट द HTML कोडिंग। ऑफकोर्स दिस इज द सिंपलेस्ट टेक्स्ट एडिटर विच हैज बीन टोल्ड इन योर चैप्टर। यू कैन ऑल्सो यूज जी एडिट अमंग अदर्स। ओके, द नेक्स्ट पार्ट सेज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ HTML फाइल विच इज गिवन हियर। द फर्स्ट लाइन इज एक्सक्लेमेटरी मार्क डॉक टाइप HTML। ओके, देन द नेक्स्ट लाइन इज HTML फॉलोड बाई हेड। अंडर द हेड टैग वी हैव द टाइटल टैग। वी क्लोज द टाइटल, देर आफ्टर वी क्लोज द हेड टैग फॉलोड बाय ओपनिंग द बॉडी टैग। एंड आफ्टर राइटिंग द बॉडी स्ट्रक्चर ऑफ द HTML फाइल वी क्लोज द बॉडी एंड एट द एंड वी क्लोज द HTML टैग। ओके, सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर विच इज ऑलवेज ऑलवेज रिटन इन द HTML फाइल। ओके, सो जब भी आप कोई भी HTML फाइल बनाएंगे नोट पैड पर तो कम से कम ये तो आपको लिखना ही है इन एनी केस। एंड जहाँ पे भी ये डॉट डॉट लगा है यहाँ पे आप लाइक टाइटल और एंड टाइटल में जो डॉट डॉट लगा है यहाँ पे आप अपना टाइटल, वेब पेज का टाइटल मेंशन करेंगे। और बॉडी और एंड बॉडी के बीच में ये जो डॉट डॉट है यहाँ पे आप बॉडी का कंटेंट मेंशन करेंगे। ऑलराइट, सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर। Now let us move over to the third question. Your friend has started learning HTML. He comes to you to ask the basic features of HTML. Mention any three of them. So this is a very straightforward question. And यहाँ पे आपको कोई भी तीन features बताने हैं HTML के. So I have written three features. First is HTML is written in a text editor like Notepad or Gedit. Second is HTML is non-case sensitive language. Non-case sensitive means आप capital में भी tags लिख सकते हैं और आप small case में भी tags लिख सकते हैं। In fact आप capital और small case को mix करके भी tag लिख सकते हैं। The only condition is tag correct होना चाहिए। Okay? Third point is HTML document is saved with .html or .htm extension. ये इन दोनों में से कोई एक एक्सटेंशन आपको मेंशन करनी ही है सो दैट इट बिकम्स द वेब पेज। ऑलराइट, आई होप दिस इज क्लियर टू ईच वन ऑफ यू।